100 रुपए का चिकन पुलाव या 1000 रुपए का चिकन पुलाव, किसका टेस्ट ज्यादा अच्छा है? तो सस्ता चिकन पुलाव खाने के लिए मैं आ गया कराची नसीर बिरयानी पर, जहां आकर मैंने इनकी एक प्लेट का ऑर्डर दे दिया, जिसकी प्राइस पड़ी मुझे 180 रुपीज। जिसकी पहली बार लेती मुझे स्पाइसी और फ्लेवर काफी अच्छे लगे और क्वांटिटी भी काफी ठीक थी। लेकिन अब बारी थी एक्सपेंसिव पुलाव खाने की। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि ये वीडियो बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है और इसके अंदर मैंने जितने भी रिव्यूज किए वो बिल्कुल ऑनेस्ट हैं। और यहाँ से भी आके मैंने एक प्लेट चिकन पुलाव का ऑर्डर कर दिया, जिसकी प्राइस पड़ी मुझे 550 रुपए। जिसकी क्वांटिटी तो काफी अच्छी थी, लेकिन टेस्ट के हवाले से मुझे चीप वाला पुलाव ज्यादा अच्छा लगा।